अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की मेरी वीडियो है बच्चों को जो न्यूबॉर्न बेबीज़ होते हैं उनको हम खांसी से कैसे बचा सकते हैं। अगर उनको खांसी हो रही है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। न्यूबॉर्न के लिए तो मेडिसिन भी इतनी डॉक्टर्स नहीं देते, ख़ास तौर पे 3 माह तक बच्चे को कोई मेडिसिन नहीं देते डॉक्टर। इसलिए मैंने सोचा आपको मैं ड्रॉप्स बताऊं जो कि काफ़ी यूज़फुल हैं और उनका सबसे बड़ी बात कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये हर्बल है, हेलिक्सिया इनका नेम है, हेलिक्सिया कफ, और जो है ये शुगर फ्री है और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में है। तो ये इसके ऊपर उम्र लिखी हुई है 1 साल से कम उम्र 5 कतरे दिन में 3 दफ़ा, या मुआलिज की हिदायत डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक दे दें, या 1 से 4 साल के बच्चे को 13 कतरे दिन में 3 दफ़ा। और ये ड्रॉप्स में बने हुए हैं, ये देखें मैं आपको अंदर से दिखाऊं। ये ड्रॉप्स में है। बच्चे को आप इजीली जो है ये ड्रॉप इसके मुंह में डाल सकते हो। तो ये आपको मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे। सबसे अच्छा इसका यही है कि ये हर्बल वाले हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चे को खांसी हो आप उसको दिन में 3 दफ़ा दो, इंशाल्लाह उसकी खांसी ठीक हो जाएगी। क्योंकि मौसम जैसा जा रहा है, मदर फीड पे भी डिपेंड करता है। अगर कोई हमने ठंडी वगैरह चीज़ खा लेते हैं तो वो बच्चे को अफेक्ट करती है, या कभी मौसम ठंडा हो जाता है कभी गर्म हो जाता है तो बच्चे को उस वजह से भी खांसी लग जाती है। और आजकल तो मौसम ही ऐसा हुआ है कि किसी ना किसी बच्चे को खांसी हो ही रही है। तो ये ड्रॉप्स आपके पास ज़रूर रहनी चाहिए न्यूबॉर्न मदर्स के साथ, न्यूबॉर्न की मदर्स के पास। तो ये आप न्यूबॉर्न की मम्मा के साथ शेयर करें। फिर से मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।